आज हम बनाएंगे मूंगी की दाल, मटर की दाल। बताते हैं मम्मा ने बेटा तो डाले डाल दो। हाँ नहीं रे हाँ नहीं पूरा करने दे। अब ये दावत या तो वो करने दे। तो अब हमने तो वो डालते लेन डालिया अपेट आने दे। तो तला डाल दे पानी डालने दे। डाल दिया ताला डाल दिया। इसमें तो लादा तोड़ बन डालने दे। इसमें थोड़ा सा हल्दी डालने दे। मीट डाल दे। चूल्हे पे आते हैं अगर मेरी वीडियो अच्छी लिया लाइक करना लाइक भी करना। ये टंडा अब हमारी दाल पकने आ जाएगा। अब मेरा रेट इतने पाने दे इसमें ऑयल डाले दे। अब मीट में डाले दे अंडा पेस्ट। चूल्हे वाला काम नहीं चलना चाहिए। मम्मा चलेगी। चलता तो आता आपने वीडियो तो लाइक क्यों नहीं किया? क्या क्या जल्दी जल्दी लाइक करो। सब्सक्राइब करो और तेल भी डालो। चलते आते हैं दाल बन दिया। अल्लाह हाफिज फिर मिलेंगे। लाइक